Good morning, dear students. Today we will start from the poem. The name of the poem is Run. Let's start reading. Away from the city, city से दूर, away का मतलब क्या होता? दूर. Okay? Away का मतलब दूर. And into the sun, sun के पास, out to the country, country से दूर, run, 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 run in the raindrops. बारिश में खेलो, कूदो. Enjoy करो. Run neath the trees. Trees के नीचे खेलो, दौड़ो, उनके इर्द गिर्द भागो. Run little race with each little breeze. Breeze का मतलब क्या था? जो ठंडी ठंडी हवा चलती है ना, light, धीमी धीमी हवा चलती है, उसके साथ race लगाओ. Run down the hillside. Hillside चलो. Run up the lane. गलियों में भागो, कूदो. Run through the meadow. जो हमारे ग्राउंड्स होते हैं, घास वाले मैदान होते हैं, उनमें खेलो अपने फ्रेंड्स के साथ. देन रन बैक अगेन. देन वहाँ से वापस आ जाओ. रन एंड बी मैरी. हमेशा खुश रहो. मैरी का मतलब क्या होता है? खुश रहो. ऑल थ्रू द डे. पूरा दिन हंसो, खुश रहो, खेलो. रन टू द कंट्री. अवे अवे. ओके, तो इस पोईम में हमको क्या बताया गया है? इंजॉय करो अपनी लाइफ, जो सिटी लाइफ होती है उससे दूर रहो. बारिश में खेलो, ट्रीज के साथ खेलो, जो हवा चल रही होती है उनके साथ भागो. हिल साइड जाओ, गलियों में खेलो, ग्रीनरी के पास रहो और हमेशा हंस से मुस्कुराते रहो. दिस ऑल अबाउट द पोइम. थैंक यू. हैव ए नाइस डे.